ये जो आपको वीडियो में नज़र आ रहा है कि एसी की हवा के थ्रू एक ऐसा बैक्टीरिया जो कि फेफड़ों को मुतासिर कर सकता है और बीमारी कॉज़ करता है, उसके बारे में आपको इस वीडियो के अंदर बताता हूँ। उस बीमारी का नाम क्या है, उसकी अलामात क्या होती हैं और उसका इलाज कैसे किया जा सकता है। इस वीडियो में बात करते हैं लीजियनेयर्स डिजीज़ के, जो कि इंसानों के अंदर होने वाली फेफड़ों की एक ऐसी बीमारी है जो कि एक बैक्टीरिया की वजह से होती है, जिसको लेजियोनेला बोला जाता है। और बेसिकली ये फैलता कब है? जब किसी ऐसी हवा के अंदर आप सांस लेते हैं जहाँ बारीक पानी की बूंदें यानी एरोसोल के अंदर ये बैक्टीरिया मौजूद होता है। और ये अमूमन होता कब है? जहाँ पे एयर कंडीशनिंग सिस्टम, ये जो एसी का निज़ाम है वो इन्फेक्टेड हो, या पे हॉट टब या स्पा ऐसा इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि इन्फेक्टेड हो, या जो ह्यूमिडिफायर सिस्टम है वो इन्फेक्टेड हो, या कोई ऐसा नल या नलका जहाँ पानी ज़्यादा देर के लिए खड़ा रहे, तो वहाँ पे ये बैक्टीरिया पैदा होता है और इससे जो सांस की बीमारी होती है उसको निमोनिया बोला जाता है, जिसको लेजियोनेयर्स डिजीज़ बोलते हैं। इसकी अलामात के अंदर खांसी का होना, उसके साथ-साथ सांस का फूलना, अक्सर लोगों को छाती के अंदर दर्द हो सकता है, तेज़ बुखार हो सकता है, अक्सर लोगों को इसकी वजह से डायरिया हो सकता है, कन्फ्यूजन का शिकार हो सकता है। अगर ये अलामात हों तो ज़रूर अपने करीबी डॉक्टर से रुजू करना चाहिए, क्योंकि इस बीमारी का जो इलाज है वो अमूमन हॉस्पिटल के अंदर एडमिट करके किया जाता है और इसके लिए एंटीबायोटिक्स जो दी जाती हैं वो अमूमन आपकी जो वेन्स होती हैं उनके ज़रिए दी जाती हैं और आपको मॉनिटर किया जाता है। उम्मीद है इस वीडियो से आपको लेजियोनेयर्स डिजीज़, जो कि एक ऐसा बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो कि फेफड़ों को मुतासिर करता है यानी लंग्स को मुतासिर करता है, सिर्फ इस वजह से कि जो आप जिस हवा में आप सांस ले रहे हैं, जब वहाँ पे आप जिस ऐसे हॉट टब या स्पा में आप नहा रहे हैं जहाँ पे ये बैक्टीरिया मौजूद है, इसलिए किसी भी ऐसी जगह पे जाने से पहले देख लें कि क्या वहाँ पे इन चीज़ों की सफाई का ख्याल रखा जाता है कि नहीं। उम्मीद है इस वीडियो से आपको ज़रूरी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर दूसरे लोगों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को फॉलो कर लीजिए।